अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मिक्स मीडिया टेक चैनल। तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं दिखाऊंगा ये जो हमारे मोटरसाइकिल के शाख होते हैं। तो ये पहली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि ये जो मूस के साथ इसमें चूड़ी डलती है, इसकी साइड चेंज करते हैं। तो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि जो इसका डाया बड़ा आ जाता है, नट बड़े आ जाते हैं, तो उसकी चूड़ी हम मशीन के साथ डालते हैं तो कैसे डालते हैं। तो ये शाख हैं दोनों, ये इसकी ये जगह ख़राब हो गई है जहाँ पे इसकी सील चलती है। तो अभी हम इसकी साइड चेंज करेंगे। तो इसकी साइड हम मशीन के साथ चेंज करेंगे। खराद मशीन पे हम चूड़ी सेट करके तो फिर इसकी हम साइड चेंज करेंगे। तो इसकी मैंने ये मुकम्मल वीडियो बनाई है, ये आपको दिखाता हूँ। ये इस तरफ इसकी पहली चूड़ी है। तो अभी हम ये जो चूड़ी है इस तरफ वाली, ये दूसरी तरफ डालेंगे। तो ये नट हैं इसके। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये 18 मिली के होते हैं और 20 मिली के होते हैं, लेकिन ये 21 मिली का है नट। तो 21 मिली का जो नट होता है उसका मूस भी मिल जाता है, लेकिन इसकी हम इससे चूड़ी डालते हैं मशीन से। तो ये दोनों नट हैं 21 मिली के। तो ये हमारे पास मूस है, ये दोनों इसमें चूड़ी डालने वाली हैं शाख में। एक 18 मिली का है और एक 20 मिली का है। तो ये जो इसके साइज़ है नटों का, शाख के जो नट ऊपर होते हैं, ये इनका साइज़ है 21 मिली। तो इसलिए हम इसके मशीन से चूड़ी डाले हैं। तो ये डालेंगे। तो ये टूल है हमारे पास, ये मैंने खुद टूल बनाया हुआ है। ये इसमें टिप लगा के, तो ये इसमें हम जो टूल का होल्डर है उसमें डाल के, तो ऐसे इसमें हम पहले इसका साइज़ करेंगे। इसी से हम इसकी गोली वगैरह चेंज करेंगे, जो इस तरफ से निकाल के इस तरफ लगाएंगे। तो इसी से हम इसकी चूड़ी डालेंगे। तो ये मैंने इसकी पूरी वीडियो बनाई हुई है। तो ये वीडियो ज़्यादा लंबी थी, इसलिए मैंने इसको थोड़ा फास्ट किया है, इसलिए ये थोड़ी कम हुई है। तो ये इसमें मैंने पूरा तफसील के साथ दिखाया हुआ है। तो ये हमने इसको बांध लिया। पहले हम इसको, जो इसकी गोली वाली साइड है, इसको हम ऊपर से थोड़ा टूल लगाएंगे। तो टूल लगाने के बाद फिर हम इसको, इसकी गोली निकालेंगे। इसमें हम सरिया डाल के उसको थोड़ा चोट लगाएंगे, तो फिर ये इसकी गोली निकल जाएगी। तो ऐसे हम दोनों शाखों की ऐसे गोली निकाल के, तो ये ऐसे हमने इसको इतना टूल लगाना कि इसका जो ऊपर से मोड़ा हुआ हिस्सा होता है वो कट जाए। तो ऐसे ही हम ये दोनों शाखों को टूल लगा के फिर हम इसकी गोली निकाल लेंगे। तो इसका दूसरी तरफ से सैज करके, तो ये है सरिया, इससे हम ऐसे ऊपर से चोट लगाएंगे तो ये इसकी गोली निकल जाएगी ये। तो ऐसे ही हम दूसरे शाख की निकाल लेंगे। तो ये दूसरे शाख की गोली भी निकल गई। तो अभी ये जो गोली है, ये इस तरफ इसका सैज करके, तो हम इसको इस तरफ लगा देंगे। तो फिर इसकी दूसरी तरफ हम चूड़ी डाल देंगे। तो ये दोस्तों, इसका एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो इसकी गोली का साइज़ होता है ना, इसकी जो डाया है उतना तो हमने करना है, लेकिन जो इसकी गोली होती है उसकी जो लंबाई होती है, उससे हमने 2 मिली इसको ज़्यादा गहरा करना है, ताकि वो 2 मिली गोली अंदर चली जाए। जो ऊपर 2 मिली बाहर होगा तो उसकी वो ऊपर से हम उसको मोड़ देंगे। तो ये हमने टूल लगाया, इसको पूरा गोली जितना साइज़ करना है, इसको ढीला नहीं करना, पूरी गोली इसमें ऐसे आराम से चली जाए। तो इसको ऊपर से हमने 2 मिली जो हमने छोड़ा है उसको हमने थोड़ा बारीक कर देना है, ताकि वो जब हम उसको ऊपर से उसको मोड़ेंगे तो वो आसानी से मुड़ जाए। तो ये एक शाख हमने कर लिया था, ये दूसरा शाख है। तो इसको भी हम ऊपर से जो 2 मिली हमने ज़्यादा रखा है उतना हम इसको बारीक कर लेंगे।
तकरीबन 1 मिली ये बारीक हम इसको कर लेंगे। तो ये हमने गोली डाल के इसमें इसको ऊपर से, ये दोस्तों ध्यान रखना है कि इसको कैसे हमने ये थोड़ी मारनी है इसमें, ऐसे ये इसको बड़ी एहतियात के साथ इसको सीधा हमने ऐसे करके, तो ये बिल्कुल साफ ये होना चाहिए। ये इसको हमने मोड़ दिया है ऊपर से, तो अभी इस तरफ हम इसकी चूड़ी डालेंगे। तो ये दूसरा शाख है, इसमें भी हम ऐसे ही गोली डालेंगे। ऐसे हम इसमें गोली डाल के, जो इसका 2 मिली हमने ऊपर से ज़्यादा रखा है, इसको हम ऊपर से मोड़ देंगे। इसको मोड़ने के बाद हम इसको थोड़ा ऊपर से टेपर कर देंगे, जैसे वो ओरिजिनल शाख होता है, ऊपर से थोड़ा टेपर आगे से। तो ये इसको ऊपर से हम ऐसे थोड़ा टेपर कर देंगे टूल के साथ। तो बाद में इसको हम आगे से थोड़ा साफ़ कर देंगे, रेती लगा के इसको साफ़ कर दें, ताकि ये ऊपर से साफ़ हो जाए बिल्कुल। तो ये है दोस्तों इसका साइड, जहाँ पे हमने मशीन के साथ इसमें चूड़ी डालनी है। तो दोस्तों एक बात का ध्यान रखना है, ये जो इसकी नट का साइज़ होता है 21 मिली, तो इसका हमने जो अंदर से साइज़ रखना है वो इससे 1 मिली कम रखना होता है। जो 21 मिली नट का साइज़ है, तो ये 20 मिली हमने रखना है। ये हम यहाँ पे इसको निशान लगा लेंगे टूल को कि कितना लंबा हमने इसका साइज़ करना है। तो इसका 21 मिली नट है, तो इसका 20 मिली अंदर से साइज़ रखना है। 20 मिली से ज़्यादा नहीं रखना, अगर ज़्यादा रखेंगे तो ये ढीला हो जाएगा। तो अभी हमने मशीन की चूड़ी वगैरह सेट करके, तो ये इसकी हम यहाँ से चूड़ी डालेंगे। तो ये एक टूल लग गया है इसको हमारा चूड़ी वाला। तो अभी हम इसको ऐसे ही बैक चला देंगे। तो दोस्तों ये मशीन अगर तो 3 फेज़ है तो फिर वो दोनों तरफ को घूमेगी। अगर सिंगल फेज़ है तो उसका जो कनेक्शन होते हैं वो हम उस हिसाब से कर लेंगे कि ये मशीन उल्टी सीधी चले। तो उल्टी सीधी चले तो इससे चूड़ी आसानी से डल जाती है। तो ये 2 टूल हमने लगा दिए चूड़ी के इसके। ये 21 मिली एक चूड़ी होती है, 20 मिली एक चूड़ी होती है, तो 18 मिली एक चूड़ी होती है। जो 18 मिली चूड़ी होती है वो हमेशा जो होंडा CD70 मोटरसाइकिल होता है उसके शाखों को लगती है। तो बाकी जो 21 मिली और 20 मिली होती है वो दूसरे जो मोटरसाइकिल चालक होते हैं उनको, उनके शाख ज़्यादा होते हैं, रक्शे वगैरह के शाख होते हैं। तो ये हमने इसको अंदर से थोड़ी साफ़ कर लेना ताकि ये इसका कचरा वगैरह ना हो। तो ये हमने इसकी चूड़ी डाल दी है। तो दोस्तों ये चूड़ी टाइट जानी चाहिए, चाबी से इसको कसना चाहिए, क्योंकि इसमें स्प्रिंग होता है, प्रेशर होता है। अगर चूड़ी ढीली हो तो फिर ये नट ऊपर को निकल जाता है। तो ये पहली बार थोड़ी टाइट जाएगी, तो बाद में तो ये हाथ से भी लग जाएगी। तो ये चूड़ी डल गई है इसमें। तो ये देखो ये भी हाथ से लग रही है चूड़ी। तो ये थी इसमें मशीन के साथ चूड़ी डालने की वीडियो। पहले मैंने बनाई थी वो मूस के साथ चूड़ी डाली। तो ये इसको इधर से हमने टेपर कर दिया है थोड़ा। तो ये इस तरफ इसका नीचे आ गया। ये जो ख़राब जगह थी ये ऊपर आ गई है। ये इसके नट हैं, यहाँ से जो ख़राब जगह थी ये इसकी ऊपर आ गई है, और जो साफ़ जगह है इसकी वो नीचे चली गई है। तो ये नट हैं इसके। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर कर देना, और साथ में मेरे चैनल मिक्स मीडिया टेक को सब्सक्राइब कर देना, और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि हर नई आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ये मोटरसाइकिल के मुकम्मल ये इसका जो खराद का काम होता है उसके बारे में वीडियो बनाता रहता हूँ। तो ये है इसकी अंदर से चूड़ी डली हुई, जो हमने इसकी साइड चेंज की है। तो ये टूल जो हमने टिप वाला बनाया उससे साफ़ चूड़ी डलती है। इसमें लैल वगैरह लगा के इसकी चूड़ी डाल देते हैं हम। तो ये है इसका दूसरा शाख, ये इसमें चूड़ी डली हुई है।
तो वो जो टूल है हमने टिप वाला बनाया है, उससे सही चूड़ी डलती है, क्योंकि टिप जो है वो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती आगे से। तो ये 18 मिली का है मूस और ये 20 मिली का है। तो जब ये इनसे डाया इसका बड़ा आ जाए तो फिर ये टूल है, इससे हम इसकी चूड़ी डालते हैं। तो ये नट हैं इसके दोनों। तो ये थी इसकी मुकम्मल वीडियो कि हमारे पास इसका डाया नट का बड़ा आ जाए तो हम इसको कैसे चूड़ी डालते हैं, अगर हमारे पास इसका मूस ना हो तो। अगर हमारे पास 20 मिली का मूस भी ना हो तो फिर भी हम इससे चूड़ी डाल सकते हैं। तो ये बॉटम है इसका, इसमें हम इसको डाल के देख लेते हैं कि इसमें ये टाइट ना हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो हमें याद रखना और अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।